बालों का वॉल्यूम भी बहुत कम था। आई नो आजकल बहुत सारे लोग ये फेस करते हैं, हमारे वर्क शेड्यूल की वजह से, पोल्यूशन की वजह से, स्ट्रेस की वजह से हर कोई इसका परमानेंट इलाज ढूंढने की कोशिश करता है, लेकिन किसी के पास भी इसका इलाज नहीं। लेकिन आज मैं एक ऐसा प्रोडक्ट लाई हूँ जो कि 100% नेचुरल है, केमिकल फ्री है और आपके हेयर फॉल को ही नहीं कम करेगा बल्कि हेयर ग्रोथ में भी हेल्प करेगा और आपके हेयर का वॉल्यूम बढ़ाएगा। वेल ये बिल्कुल 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना है और इसका मेन इंग्रेडिएंट है थुम्बा यानी बिटर एप्पल, और वो प्रोडक्ट है नेचर श्योर का थुम्बा ऑयल। थुम्बा एक डेजर्ट फ्रूट होता है जो हेयर फॉल को रिड्यूस करके हेयर ग्रोथ को रूट से इंक्रीज करता है और साथ ही ये GMP और ISO सर्टिफाइड भी है। Using this is very easy. All you have to do is use this and massage this for 15 minutes on your hair and scalp and wash it next day with a chemical free shampoo.